महाराष्ट्र शासन नगर विकास विभाग नाशिक त्र्यंबकेश्वर कुंभमेळा प्राधिकरण स्थापन करण्याबाबत शासन निर्णय एकोणावीस सप्टेंबर दोन हजार पंचवीस मध्ये कुंभमेळा मंत्री त्याजवळ तथा समिती प्रमुख गिरीश महाजन छगन भुजबळ सदस्य दादा भुसे सदस्य उदय सामंत सदस्य जयकुमार रावल सदस्य शिवेंद्र सिंह भोसले सदस्य माणिकराव कुकाटे यांप्रमाणे नाशिक त्र्यंबकेश्वर कुंभमेळा प्राधिकरण समिती गठीत करण्यात आली असून यामध्ये नाशिक आणि त्र्यंबकेश्वरच्या कुंभमेळा समितीचे कुठलेही साधू यामध्ये न घेतल्यानं सर्व साधू महंतांनी याबाबत नाराजी व्यक्त केली आहे आज सर्वानुमते नाशिकच्या भक्तीचरणदास महाराज अखिल भारतीय आखाडा परिषद सचिव यांच्या अधिपत्याखाली बैठक होऊन यामध्ये त्र्यंबकेश्वर आणि नाशिक येथील आखाड्यामधील या समाज समितीमध्ये समाविष्ट करण्यात यावं याबाबतचं निवेदन विभागीय आयुक्त प्रवीण यांना देण्यात ता जानोरी तालुका दिंडोरी या ही दिगंबर आखाड्याचे प्रमुख चौकी असून त्याही ठिकाणी महंत भक्तीचरणदास महाराज यांनी जानोरीच्या कुंभमेळ्याच्या अनुषंगानं महत्वाची जी कामे आहेत ती घेण्याबाबत नामदार नरहरी झिरवाड यांना पत्र आणि स्वतःचं पत्र देऊन सुचवलं कामे तात्काळ प्रशासनानं आराखड्यात समाविष्ट करण्याबाबत याबाबत निवेदनही देण्यात आलं यावेळी नेमाचे माजी अध्यक्ष धनंजय बेळे नागेश चव्हाण नरहरीन उगल मुकले सुनील घुमरे सुरेश घुमरे कौस्तुभ जाखडी किशोर कांगुर्डे हे यावेळेस उपस्थित होते त्याचबरोबर नाशिक जिल्ह्यामध्ये अन्न औषध आणि प्रशासन मंत्री नरहरी झिरवाळ असताना त्यांच्याही नावाचा समावेश नसल्याचं दिसून आलंय त्यामुळे समितीने नेमके कोणाला कसे स्थान दिले याबाबत प्रश्नचिन्ह निर्माण झाले या अनुषंगानंच महंत डॉक्टर भक्त चरणदास महाराज यांनी विभागीय आयुक्तांना निवेदन दिलंय सिंहस्थ प्राधिकरण के बाद जो शिखर समिति स्थापना किया गया है माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में जिसमें कई मंत्री सेक्रेटरी और अधिकारी, कमिश्नर सबको उसमें स्थान दिया गया है यानी विशेषतः नासिक यानी त्रंबक पूरे संघ भी स्थान दिया गया है जो कुंभ की नियोजन करते संचालन पूरा परंपरा अनुसार अनाधिकाल से देख रहे की देख रेख करते हैं जो आखड़ा परिषद है यानी स्थानीय साधु संत उसमें किसी के नाम नहीं रखा गया अखाड़ा परिषद की ए, कोई प्रतिनिधि ना स्थानीय संतों की किसी प्रतिनिधि नहीं रखा गया विगत शुक्रवार को जो पेपर में आया उसके बाद हम लोग त्रम्बक के में आनंद अखाड़ा की और तेरह अखाड़ा के सभी प्रतिनिधि मिलकर हम लोग चर्चा मीटिंग किए और मीटिंग करके ये किए कि हम माननीय मुख्यमंत्री जी को और जो हमारे प्राधिकरण के अध्यक्ष प्रवीण ग्राम साहब को ये हम लोग को निवेदन देंगे जो इसके बाद पुनर्विचार करना चाहिए क्योंकि कुंभ मेला हमारा है और हम कुंभ मेला का बहिष्कार नहीं करेंगे हम कुंभ मेला हमारे जो परंपरा की है हम हमारे जो देवता है हमारे जो ठाकुर जी हमारे जो निशान है हम जाकर हम खुद स्नान कराएंगे लेकिन हम प्रसाद से कोई संबंध नहीं रखेंगे तो ये हम लोगों को वहाँ निर्णय किया गया है मैं आज माननीय ग्राम साहब के पास मैं जा रहा हूँ एक निवेदन दूंगा और ये निवेदन माननीय मुख्यमंत्री के नाम पर है अरे माननीय मुख्यमंत्री जी यानी गैराम साहब ये इस बार पुनर्विचार करके आखड़ा परिषद यानी नासिक त्रंबक की साधु संत की प्रतिनिधि रखा जाए आने वाले कुंभ मिला कैसे निविघन साथ हो या समाहित सबकी सह सा, सहयोग सबकी सहायता में कुंभ कैसे हो ये हम लोग के चाहते हैं तो इसलिए हम लोग एक साथ में जो का कुंभ काम करेंगे आखड़ करना ये शायद अच्छा नहीं होगा इसलिए हम चाहते आखड़ा परिषद की प्रतिनिधि स्थानीय संतों की प्रतिनिधि उसमें कहीं शिखर समिति रखा जाता है आने वाला बढ़िया साथ होगा साथ में प्रशासन शासन पूरे सब मिलकर हम लोग करने के लिए चाहते हैं इसलिए हम जा रहे हैं माननीय ग्राम सब निवेदन देने के लिए वेद प्रतिनिधि चंदन खरे नासिक